العزيز تفسير البحث تفسير النماذج عنوان پر قراءات کے ذیل میں گفتگو چل رہی تھی. کل تک مختصراً ہم نے سورہ حم کی تفسیر اور ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کیا. سورہ حم کے بعد قراءات کے ذیل میں کسی ایک اور مکمل سورہ کی تلاوت واجب نمازوں میں قراءت کا جز ہے, یعنی صرف سورہ حمد پر نماز مکمل نہیں ہوتی بلکہ سورہ حمد کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا سورہ بھی یا کوئی بھی ایک مکمل سورہ جس کی تلاوت کرنا ضروری ہے. البتہ اہل سنت کے یہاں رکوع والا جو سسٹم ہے قرآن میں, ان کے یہاں مکمل سورہ کی ضرورت نہیں ہے, وہ ایک رکوع بھی پڑھ کے سورہ حم کے بعد رکوع میں جا سکتے ہیں, ان کی نماز مکمل ہے. اب یہ تمام ان کے ائمہ کے نزدیک ہے یا بعض کے نزدیک وہ ایک الگ معاملہ ہے, لیکن ان کے یہاں تقریباً سورہ مکمل پڑھنا ضروری نہیں ہے. اسی لیے قرآن مجید میں بھی جو رکوع والا سسٹم ہے یہ خود اہل سنت کی ایجاد ہے. ایران کے قرآن میں رکوع آپ کو نہیں ملتا, ہے نا, ایران والے جو قرآن ہوتے ہیں, ہے نا, تو یہ رکوع بہرحال ہم لوگ اس لیے استعمال کرتے ہیں تاکہ جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں ان کے لیے ایک پہچان, ایک علامت کے طور پر رہے گی کہ ہم نے 10 رکوع 20 رکوع اتنے رکوع ختم کیے, ورنہ ہمارے یہاں رکوع نماز کے لیے نہیں. بہرحال سورہ حمد کی تلاوت کے بعد ایک مکمل سورہ کی تلاوت ضروری ہے, اور سورہ حمد کے بعد دونوں رکعتوں میں سورہ ضروری ہے, چاہے پہلی رکعت ہو چاہے دوسری رکعت ہو یا چار رکعتی نمازوں میں ابتدائی دو رکعتیں ہوں. عام حالت میں انسان کے لیے, یعنی ایک نارمل حالت ہوں, تو نماز میں سورہ حم کے بعد ایک مکمل سورہ ضروری ہے. ہاں, مگر یہ کہ خوف ہو, خطرہ ہو یا ایسی اضطراری کوئی کیفیت آ جائے تو سورہ حم کے بعد ڈائریکٹ رکوع میں بھی جا سکتے ہیں, وہ ایک سیکنڈری مسئلہ ہے, لیکن حکم اولیہ یہی ہے کہ سورہ حم کے بعد ایک مکمل سورہ کی تلاوت کی جائے. تو اب کون سا سورہ ہم پڑھیں؟ ویسے تو قرآن مجید پورا قرآن اللہ نے ہدایت بشر کے لیے نازل کیا ہے, لیکن عام طور سے انسان جن سوروں کی تلاوت کرتا ہے وہ اپنے حافظے کی قوت کے اعتبار سے کہ اس کا میموری پاور کتنا ہے اسی حساب سے وہ سوروں کو یاد کرتا ہے, تو عام طور سے آخری پارے کے سوروں کی تلاوت کی جاتی ہے. تو سورہ حمد کے بعد اگر دونوں رکعتوں میں ایک ہی سورہ ہم نے پڑھا, یعنی سورہ حمد کے بعد پہلی رکعت میں بھی دوسری رکعت میں بھی سورہ کوثر پڑھا یا سورہ مثال کے طور پر فجر پڑھا, تو دونوں رکعتوں میں ایک ہی سورہ کا پڑھنا مکروہ ہے, نماز باطل نہیں ہے. لیکن صرف سورہ توحید ہے, سورہ قل ھو اللہ ہے, جو دونوں رکعتوں میں پڑھا جا سکتا ہے, یعنی بلکہ مستحب بھی ہے کہ دونوں رکعتوں میں سورہ حمد کے بعد سورہ قل ھو اللہ پڑھا جائے. آیت اللہ بہجت کو اکثر دیکھا ہے کہ وہ دونوں رکعت میں سورہ توحید تلاوت کیا کرتے تھے. تو بہرحال اگر ہم روایت کا مطالعہ کرتے ہیں تو دو سوروں کے لیے زیادہ تاکید کی گئی ہے. ایک روایت آیت اللہ جوادی عاملی نے راز ہائے نماز, ہم نے کتاب بھی پہلے دن آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا ان کی, اس میں روایت نقل کرتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول معراج پر گئے تھے تو
खुद ये चाहा था कि ऐ मोहम्मद पहली रकात में और दूसरी रकात में जब तुम नमाज के लिए खड़े हो जाओ तो सूरह हम्द के बाद सूरह तौहीद और सूरह इन्ना अंजलना की तिलावत की जाए। तो एक रिवायत तो यह है कि सूरह कद्र पढ़ा जाए, आमतौर से नमाजों में इब्तदाई दो रकातों में बेहतर है, उसकी ज़्यादा ताकीद है। दूसरा रिवायत मिलती है एक मौलाए कायनात से कि मौलाए कायनात बयान करते हैं मुझे कुरान मजीद में से सबसे ज़्यादा सूरह तौहीद पसंद है, सूरह कुल वंदा पसंद है। और एक रिवायत मिलती है आठवें इमाम से, आठवें इमाम फरमाते हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा सूरह कद्र पसंद है, यानी मैं बहुत ज़्यादा सूरह कद्र को पसंद करता हूँ। तो उलमा ने दरमियान का एक रास्ता निकाला ताकि इमाम अली की भी ख्वाहिश को पूरा किया जा सके और आठवें इमाम की भी ख्वाहिश को पूरा किया जा सके। लिहाजा आमतौर से क्या करते हैं कि पहली रकात में सूरह हम्द के बाद सूरह कद्र पढ़ते हैं, दूसरी रकात में सूरह हम्द के बाद सूरह इखलास की तिलावत करते हैं। तो ये एक दरमियानी रास्ता है। अब इसका मतलब हरगिज़ भी ये नहीं है कि इन सूरों की फजीलत बयान की जा रही है तो फिर दूसरे सूरे हम पढ़ नहीं सकते, उनका भी पढ़ना हमारे लिए ज़रूरी है। उन सूरों के भी अपने मखसूस असरात वगैरह हैं कि उनकी तिलावत से नमाज में भी बाज़ वक्त मुनासिबतों के अतबार से अहमियत बढ़ जाती है। जैसे सूरह जुमा है, नमाज जुमा में पहली रकात में पढ़ना ये ज़्यादा ताकीद की गई है और दूसरी रकात में नमाज जुमा में सूरह मुनाफिकून का पढ़ना ज़्यादा बेहतर है। तो मुनासिबत के अतबार से बहरहाल कभी कभी सूरह तब्दील किए जा सकते हैं। तो आज हम तफसीर तो बयान नहीं करेंगे, सिर्फ सूरह कद्र की फजीलत आपकी खिदमत में बयान करेंगे और अगले दिनों में इंशाल्लाह सूरह तौहीद की फजीलत और मुख्तसर तफसीर बयान करेंगे। सूरह कद्र के बारे में बहरहाल आपको मालूम है, सूरह कद्र कुरान मजीद का सूरह नंबर 97 है ना, सूरह नंबर 97 कुरान मजीद का। इसके बारे में दो तीन रिवायतें मैंने यहाँ नोट की हैं। पहली रिवायत उसूल काफ़ी जिल्द नंबर 2 पेज नंबर 454 पेज नंबर में इमाम फरमाते हैं पांचवें इमाम कि जो इस सूरे की यानी सूरह कद्र की तिलावत बुलंद आवाज़ में करेगा, जो इस सूरे को बुलंद आवाज़ में पढ़ेगा तो वैसे ही जैसे उसने राह खुदा में जहाद के लिए नियाम से तलवार निकाली हो, जो बुलंद आवाज़ में पढ़े तो सूरह कद्र की बुलंद आवाज़ में तिलावत वैसे ही है जैसे उसने राह खुदा में जहाद के लिए तलवार निकाल के अपने को आमदा किया हो। और अगर कोई आहिस्ता आवाज़ में इस सूरे की तिलावत करता है तो ऐसे ही है जैसे उसने अपने आप को ज़ख्मी करके खून आलूदा किया हो राह खुदा में, है ना। और इसी रिवायत का अगला हिस्सा है कि अगर कोई इंसान रोज़ाना 10 मरतबा इस सूरे की तिलावत करता है तो खुदावंद आलम उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। अब जितनी रिवायतें आपको ऐसी मिलती हैं कि उसमें गुनाहों को माफ़ कर देता है तो इससे मुराद वो गुनाह हैं जो इंसान के सहवन गुनाह अंजाम पाते हैं और वो गुनाह जो सिर्फ खुदा से मखसूस हैं, लेकिन अगर बंदों का हक है तो इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। यानी अगर किसी का 10 रुपया भी मेरी गर्दन पर है तो मैं ऐसा नहीं कि 10 मरतबा सूरह कद्र पढ़ लूँगा तो मेरा वो कर्ज़ा अदा हो जाएगा, वो जब तक अदा नहीं होगा तब तक जो है खुदा भी हमें माफ़ नहीं करेगा। लिहाजा रिवायतों में जो गुनाहों के माफ़ किए जाने की बात होती है वो सहवी गुनाह इंसान से जो हो जाते हैं जो कि उसके असरात बाकी रह जाते हैं तो असरात ख़त्म होने के लिए कहा जाता है कि गुनाह माफ़ होंगे। बहरहाल दूसरी एक रिवायत है रसूल खुदा से
ये किताब भी फारसी में लिखी गई किताब है, सूरह कद्र, जलवागा है विलायत। किताब का नाम है, सफ़ा नंबर 17 में भी ये रिवायत है और सफ़ा नंबर 25 में भी ये रिवायत मौजूद है। तो पैगंबर फरमाते हैं, जो इस सूरह की रोज़ाना तिलावत करता है खुदावंद आलम उसे जो सवाब देता है, तो उसका सवाब देता है जिसने माह मुबारक के रमज़ान में रोज़े रखे हों और रात भर शब कद्र में इबादत में गुजारा हो। अल्लाहु अकबर। यानी क्या, कोई भी इंसान एक मरतबा सूरह कद्र की तिलावत करता है तो पूरा सवाब जो एक रोज़ेदार को माह मुबारक के रमज़ान में मिलता है उसका सवाब उस तिलावत करने वाले को मिलता है। और इसी तरीके से शब कद्र की कितनी फजीलत है और उस वक्त रात को इबादत में गुजारना इतना ज़्यादा अहमियत का सबब है, पैगंबर फरमाते हैं कि शब कद्र में इबादत करने का सवाब जो एक रोज़ेदार को और एक मोमिन को माह मुबारक के रमज़ान में मिलता है, सूरह कद्र की तिलावत करने वाले को भी मिलता है। और एक रिवायत है अमाली शेख सदूक पेज नंबर 703 में, ये भी पांचवें इमाम से रिवायत है। आप फरमाते हैं कि जो भी इस सूरह की तिलावत करता है उसके लिए फरिश्तों की 70 सफ़ें, कितने 70 फरिश्ते और मलाइका की सफ़ें तलब रहमत करते हैं उस आदमी के लिए, और 70 सफ़ें उस सूरह की तिलावत करने वाले के लिए दरूद और रहमत भेजा करते हैं, यानी उसके ऊपर दरूद भेजते हैं। ये कम बात नहीं है, अगर इंसान वाकई इखलास के साथ पढ़ता है तो फरिश्तों की दुआ का हकदार भी हो जाता है। और एक रिवायत है जामेउ अहादीस शिया किताब है, जिल्द नंबर 15 और सफ़ा नंबर 126 में, पांचवें इमाम फरमाते हैं कि जो भी इंसान रात सोने से पहले सूरह कद्र को 100 मरतबा पढ़ेगा तो वो सुबह बेदार होने से पहले जन्नत का नज़ारा करेगा, यानी जन्नत में उसका जो मकाम है और जन्नत की जो कैफियत आप सुनते हैं वो इंसान खुद ही अपनी आँखों से देखेगा। यानी 100 मरतबा सूरह कद्र पढ़ने से इंशाअल्लाह इंसान के जो है जन्नत का नज़ारा वो कर सकता है। और इस सूरह के फ़ायदे जो है ये भी काफ़ी बयान किए गए हैं, 7 फ़ायदे। कल रात सरसरी मुतालिया भी कर रहा था तो मैंने देखा, एक दो आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ, टाइम काफ़ी निकल चुका है। तो इस सूरह का फ़ायदा और इस सूरह की खासियत क्या है, तो छठे इमाम से रिवायत है कि जो भी इस सूरह को यानी सूरह कद्र को पढ़कर पानी में दम करता है और पानी में दम करने के बाद उसे पी ले तो एक फ़ायदा उसका ये है कि उसकी आंखों की रोशनी में इजाफा होता है। पानी सामने गिलास में रखा हुआ है, आप सूरह कद्र पढ़ रहे हैं उस पर दम कर रहे हैं और उसी को आप पीते हैं। एक और रिवायत में ऐसे ही है कि अगर इंसान किसी बर्तन में पानी रखे, सूरह कद्र की 10 मरतबा तिलावत करे और 10 मरतबा तिलावत करने के बाद उस पानी को पी भी ले, उसी पानी से वजू करे, तो उसके जिस्म की सारी तकलीफें दर्द ख़त्म हो जाते हैं इंशाअल्लाह। एक और रिवायत है कि सूरह कद्र तमाम दर्दों की दवा है और उसकी तफसील यूँ बयान की गई है कि मिट्टी के बर्तन में, मिट्टी का कूजा हो या मिट्टी की कोई और चीज़ हो जो बनी हुई हो पानी वगैरह के लिए इस्तेमाल की जाती है, तो जो मिट्टी के कूजे में 30 मरतबा सूरह कद्र की तिलावत पढ़कर उस पर दम करे और उसे इस्तेमाल करे तो रिवायत में है कि 3 दिन नहीं गुजरेंगे मगर ये कि उसके सारे दर्द ख़त्म हो जाएंगे, जितने भी इंसान के बदन में दर्द हैं इंशाअल्लाह वो ख़त्म होंगे। मैं अब एक बात तज़क्कुर के हिसाब से अर्ज़ कर दूँ कि
अब जो हम ये कहते हैं कि 10 मरतबा पढ़ने से ये होगा, 20 मरतबा पढ़ने से ये होगा, कभी इंसान पढ़ता है और उसे उसका असर ज़ाहिरन दिखाई नहीं देता, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कुरान में असर नहीं है नऊज़ु बिल्लाह, बल्कि उसका मतलब ये है कि हमारी गुनाहगार ज़बानों में असर नहीं है, वरना कुरान का असर ज़रूर अपनी जगह है। चुनांचे दूसरे इमाम की खिदमत में इमाम हसन मुस्तफा अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, एक शख्स आया और उसने कहा कि ऐ फरजंदे रसूल, मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका है, उसने कोई भी वसीयत नहीं की है, बहुत सारी उसकी जायदाद है ना, तो हम सब परेशान हैं कि क्या किया जाए, अगर आप कोई नुस्खा बताएं जिसके ज़रिए से मेरे वालिद साहब थोड़ी देर के लिए ज़िंदा हो जाए। तो दूसरे इमाम ने बयान किया कि 70 मरतबा सूरह हम्द की तिलावत की जाए। तो वो जाता है 70 मरतबा वो खुद कर पढ़ता है, फिर वो मुर्दा नहीं उठता, तो दूसरा भाई भी 70 मरतबा पढ़ता है, इसी तरीके से क्या देखा कि वो मुर्दा उठा ही नहीं, उठना तो दूर की बात, हरकत में भी वो मुर्दा नहीं आया, तो वो दौड़ता हुआ आता है और कहता है फरजंदे रसूल, ये तो नहीं हो सका, हमने सारे भाइयों ने कोशिश कर ली, आप चल के ज़रा कोशिश करें। इमाम गए और जाने के बाद सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहा कि वो मुर्दा अपनी जगह से उठ खड़ा हो गया और कहा सलाम अलैका या अब्ना रसूलिल्लाह, है ना। तो उसने कहा मौला आपने ये क्या किया, हमने तो 70 मरतबा पढ़ा। कहा कि अगर इंसान की ज़बान में असर हो तो 70 क्या 7 मरतबा भी पढ़ने से इंसान जो मरा हुआ है वो उड़ जाता है, ये कुरान में असर है, ये और बात है कि तुम्हारी ज़बान में असर नहीं है। हाँ, असर ना भी हो तब भी हम अगर तिलावत करेंगे तो तिलावत का सवाब तो कहीं जाने वाला नहीं है, ये सोचकर कम से कम हमें तिलावत करना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला के आलम हम सबको सही मानों में कुरान के मफाहिम को समझकर कुरान की तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए।